हेलो ऑल ऑफ यू। आज नेचर में आप लोगों को बर्ड सीखना है। ये बर्ड फर्स्ट स्टेप में आपको प्लेन ड्राइंग बुक में ड्रॉ करके लेना है। फिर फर्स्ट स्टेप में यहाँ पे बताया गया है कि किस तरीके से कलर करना है। यहाँ पे आप इसके अंदर आपको येलो, स्काई ब्लू, डार्क ब्लू एंड ब्राउन एंड ऑकर के कलर यूज करने हैं। आईज में रेड कलर आपको यूज करना है। सो स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे आपको बताया गया कि किस तरीके से कलर करना है। ये आपको प्लेन ड्राइंग बुक में ड्रॉ एंड कलर दोनों भी करना है और ड्रॉ करने के बाद कलरिंग होने के बाद मेरे व्हाट्सएप पे सेंड करना है। ओके।